तो सबसे पहले प्रभु यीशु को मैं धन्यवाद देता हूं। आज का ये सुंदर सुबह में, ये सुंदर समय में आप सब के बीच में और प्रभु का महान गैलेक्सी ऑफ द प्रभु दास का बीच में मुझे खड़ा होने का दिया एसीएफ का बैनर में, ताकि मेरे ब्रदर्स का, जेम्स का, ब्रदर्स का, दोनों का लीडरशिप में आज हम सबको एक साथ इकट्ठा होने के लिए समय दिया है। उसके लिए मैं प्रभु को धन्यवाद करता हूं। और मैं ज़्यादा तो बोलने के लिए ऐसा तो नहीं होता है, लेकिन ये समय बहुत खुशी का समय है और बात करना ही है। इसलिए मैं चाहता था कि मैं भी आपके बीच में आऊं और बात करूं। सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहता था, आज ये समय जो आप आया है, एसीएफ ने बुलाया है आप सबको। क्यों बुलाया है आप सब तो मालूम है ना। माने हम लोग अभी बात करना है। अभी आपको हम पूछेगा तो आप हमको जवाब देना है। जवाब नहीं देगा तो मैं खड़ा होकर चिल्लाकर कोई फायदा नहीं है। जब तक आप समझेगा नहीं तब तक हम चिल्लाने से भी काम नहीं होगा। आप समझेगा तो हमको बोलने का जरूरत ही नहीं होगा, दोबारा बोलने का जरूरत नहीं होगा। हमारा प्रभु वचन में, बाइबल में क्या बोलता है? तुम बताओ, जिसका कान है वो सुनेगा, जिसका आंख है वो देखेगा, बोला है। तो मेरा मानना है, आज आपने अपना काम को छोड़ के एसीएफ का बैनर में आपने यहाँ आया है, आपका प्रोटेस्ट को देने के लिए, अरुणाचल गवर्नमेंट को मैसेज भेजने के लिए जो आया है। मैं विश्वास करता हूँ आप दिल और आत्मा से आया होगा। आम जाओ आज भाई, यहाँ में अभी कितना सिर्फ निसी आदमी है ना, अदर ट्राइब्स भी है। निसी आदमी कितना है? थैंक यू, ये बहुत अच्छा है। बाकी को नहीं पूछने से भी होगा होगा कि तो बहुत कम होगा, शायद 10, 15, 20 होगा या 100 होगा। आज का गैदरिंग सब निशी आदमी लोग आया है। क्यों निशी आदमी आया आपको मालूम है? प्रभु जो भी करता है गलत नहीं करता है। आज हम लोग नहीं समझने से भी आदमी गलत बोले, ये गलती है बोलता है, लेकिन प्रभु का काम कभी गलती नहीं होता है। आए कि नहीं ना? अरुणाचल प्रदेश में मेरा नॉलेज का मुताबिक, जब मैं बचपन में था, अभी हम देख रहे हैं तो कोची बड़ा भाई उधर में बैठा है। जब हम बचपन में देखता था बड़ा भाई लोग का जो प्रभु का बात करने वाला, आज एक बड़ा भाई को हम देख रहे हैं, उसको प्रेस करता हूँ। प्रभु उसको आशीष करना चाहिए और मैं चाहता हूँ कि उनका वचन का मुताबिक जिंदा ले जाएगा बोला। बड़ा भाई तो कोई चीज को प्रभु जिंदा ले जाना, मरने नहीं देना। हम ये मेरा प्रार्थना होगा। तो मेरा विश्वास आपको यही पूछना, इसलिए पूछना है, पूछने के लिए मेरा इच्छा है। अभी जो आप आए, कुछ गंतव्य बैठ के जाने के लिए आया है क्या? आज का प्रोग्राम क्या है? एसीएफ ने आपका ऑन बिहाफ में, आपको विश्वास करके, आपका इंटरेस्ट में ऐलान किया है सुबह 9 बजे से लेके 5 बजे तक, 5 बजे तक हम लोग यहाँ बैठना है, प्रोटेस्ट करना है। और क्या करना है प्रोटेस्ट? हम लोग क्या करेगा? हम लोग आंसू नहीं है, हम लोग आंसू नहीं है, हम लोग मसीह का लोग है। हमारा प्रोटेस्ट, हमारा फाइटिंग अलग होना चाहिए। कैसे अलग होना चाहिए? आपका सोच में भी नहीं होना चाहिए, मेरा इच्छा में भी नहीं होना चाहिए। बाइबल में, वचन में क्या बोलता है, ऐसे हम लोग प्रोटेस्ट करना चाहिए। आप करेगा, हम करेगा तो काम नहीं होगा। हम प्रभु को काम करने के लिए कंपेल करना पड़ेगा। हम सिर झुके, हाथ उठाकर दिल से हमें प्रार्थना करने पड़ेगा, तब प्रभु काम करेगा। प्रभु काम करेगा तभी होगा। आप जितना भी लाखों भी आ जाओ ना, आप काम करेगा तो होगा ही नहीं। क्योंकि मैं नहीं बोल रहा, वचन बोल रहा है। प्रभु बोलता है तुम प्रार्थना करो, तुम कुछ मत करो, डांस करो, गाना गा के बोलते। मैं तो बोलता है मैं काम करूंगा बोला है, मैं आपको प्रोटेस्ट करेगा बोला है। ये नीलकमल का आवाज नहीं है, ये प्रभु का वचन बोलता है। आप सब प्रीचर है, प्रभु का दास है, हमसे ज्यादा जानता है। आप सबसे मैंने सीखा है, सुना है। मेरा तो ऐसे भी प्रार्थना, ये बाइबल पढ़ने का आदत नहीं है कि हर आदमी का एक एक कमजोर होता है। मेरा आदत नहीं है, लेकिन मैं बहुत ध्यान से सुनता हूँ। बड़ा भाई लोग, प्रीचर लोग, पास्टर लोग, इवेंजलिस्ट जो बताता है, हम बहुत बारीकी से सुनता है और हम कोशिश करता है कि मेरे जीवन में लाने के लिए। मैं कोशिश करता हूँ कि मेरे बिहेवियर में प्रभु का वचन निकलना चाहिए। जिनको भी मिलेगा, ये आदमी बहुत अच्छा है, क्या है
क्रिश्चियन आदमी है, वो ऐसे होता है कि क्रिश्चियन आदमी, ये मैं कोशिश करता हूँ। हो सकता है अभी तक का मेरा जीवन में हमने भी बहुत गलती किया हो, क्योंकि आदमी है, मेरा शरीर नीति से बना हुआ है, तो 24 आवर्स तो हम प्रार्थना में नहीं रह सकता है, आत्मा में नहीं रह सकता है। ये दुनियादारी परिवार को भी चलाना होता है। ऐसे भी एमएलए बन गया तो पब्लिक का काम भी करना पड़ता है, तो उसमें कभी कभी उप चूक तो हो जाता है। फिर भी हर शाम में सिर झुक के प्रार्थना करता हूँ, प्रभु अगर मुझसे गलती हो गया तो मुझे क्षमा करना चाहिए। ऐसे ही आज का इस समय में भी मैं आप सबको रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। मेरा बच्ची जेम्स भाई सब लोग ने बोला है कि सर आप बोलेगा क्या? मैं बोला एमएलए है, क्यों नहीं बोलेगा? एमएलए नहीं होने से तो बोलता है ना। अरुणाचल में तो एमएलए को बोलने के लिए चुना जाता है, काम करने के लिए नहीं, बोलने के लिए चुना जाता है। उन्होंने इलेक्शन कुने आपका पति को पुछलाता है, पत्नी को पुछलाता है, भाई को, बहन को, बेटा बेटी को भी पुछलाता है, उसका बाद एमएलए मिलता है। तो 1000 को प्रैक्टिस हो गया तो नहीं बोलेगा तो क्या करेगा? हम बोलना तो पड़ेगा ना, तभी आप समझेगा। हम बोलेगा नहीं तो आप कहां से समझेगा, है कि नहीं ना? तो होगा। ईश्वर ने जो हम लोग को जो आवाज दिया है, आप लोग को मालूम है, आप कितना विश्वास करता है, कितना को मानता है अपना आवाज को, शायद हमको मालूम नहीं, लेकिन मेरा विश्वास है हम जो बोलता है वही करता है, क्योंकि प्रभु ये दुनिया को बोल के ही बनाया है। आपका और मेरा शरीर से आवाज नहीं निकलेगा तो कुछ भी नहीं होगा, आवाज निकलेगा तो भी कुछ होगा। ये प्रभु का प्रॉमिस है। तो इसलिए हमारे जो दुख तकलीफ है, ये जो एक को जो हम लोग बात कर रहे हैं आपरा का, इसको भी हमारा मुंह से तो प्रोनाउंस तो करना ही पड़ेगा, बोलना ही पड़ेगा। अरुणाचल गवर्नमेंट को, अथॉरिटी को, अथॉरिटी इट्स बिलोंग्स टू गॉड। अथॉरिटी ये प्रभु का है, किसी का नहीं है। ये पेमा खांडू का नहीं है, ये नरेंद्र मोदी का नहीं है, ये आपका या मेरा नहीं है, ये प्रभु का है। आप सबको मालूम है, यहाँ जितना भी ऊपर में बैठा है सब लोग प्रीचर है, प्रभु का बात हमसे ज्यादा जानता है। आपको भी मानना पड़ेगा, अथॉरिटी बिलोंग्स टू गॉड। ये आदमी का नहीं है, आपका मेरे जानने से नहीं होता है। हम लोग नहीं जानकर बोलता है कि ये हमने किया है। अरे तुम्हारा क्या औकात है तुम करने के लिए? तुम क्या चीज, तुम नीति से बना हुआ है ना आप उसी के को ना बताना। लेकिन इस नीति में जो खजाना है, ये जो आवाज ये कपागदन से आपका जो कान सुनता है, ये खजाना प्रभु का है। आपको मैं बता रहा हूं, ये आपका नहीं, आपका माँ पिताजी का दिया हुआ नहीं है, ये कोई नहीं दे सकता, ये सिर्फ प्रभु का है। ये शरीर क्यों चलता है? आत्मा है इसलिए चलता है। और ये आत्मा किसका है? आपका है क्या? मेरा है क्या? ये किसका? ये प्रभु का है। आपका जब समय खत्म होता है तो प्रभु उसको हटा देता है, तब हम लोग बोलता है मर गया, ये आत्मा मरता नहीं है, ये तो शरीर बुरा हो गया इसलिए हटा देता है। तुमने बहुत कुछ कर लिया, अभी रेस करो बोल के प्रभु हटा देता, उसको हम लोग मर गया बोलता है। बच्चन बोलता है हम लोग को गाना गाओ मरते समय में, आप आंसू मत निकालो बोलता है। आप रोने का दिल है तो जब जिंदा था तो उस समय रोना चाहिए, उसका दुख तकलीफ को देख के, है कि नहीं ना? उस समय में मदद करना चाहिए। हम लोग क्या करता है, बीमारियां बोलने से पूछने भी नहीं आता है, मर गया बोलने से पेप्सी लेके जाता है। आया मरा हुआ आदमी आपका पेप्सी को क्या करेगा? आप खुद लाता है, खुद पी के जाता है, उसके बाद फिर बोलता है वो पढ़ना मर गया, हम पेप्सी पहुंचा के आया बोलता है। आपको कौन बोला पेप्सी लाने का? ऐसे ही आज हम लोग जहां जो इकट्ठा हुआ, आप सबको मेरा रिक्वेस्ट है, एमएलए लोग आएगा, हम सब एमएलए को बात किया है, आप अच्छे से ध्यान से अभी सुनिए। मैं आपको रिक्वेस्ट करता, आप मत चिल्लाओ, चिल्लाने से आप भूल जाएगा, क्योंकि आदमी उन्हें नहीं बनाए, हम लोग ज्यादा एक्साइटेड होने से भूल जाता है कि नहीं ना? ज्यादा खुशी नहीं, कोई पति तो अपना पत्नी को भी भूल जाता है।
बगल में दूसरा औरत सुंदर वाला खड़ा होता है ना, इसको तू पाप बोलता है। आप इधर उधर नहीं देखेगा तो पाप कहां से होगा? पाप बाहर से आता है क्या? बाहर से नहीं आता है, अंदर से निकलता है। बाहर से आने वाला तो हम लोग यहाँ से घुसाएगा, ऊपर से निकल जाता है, वो तो सर के निकल जाता है। लेकिन अंदर से जो निकलेगा वो बाहर में सबको फैला देगा, सब गंदा को फैलाएगा। और हम मसीह लोग ऐसा तो नहीं होना चाहिए। इसलिए सबसे पहले आपको मेरा रिक्वेस्ट है, आप आज अगर आया है तो शाम ओबीडियंटली, दूसरा ऑर्गेनाइजेशन जैसा नहीं होना है। हम आपको रिक्वेस्ट करते हैं, एक दिन खाना नहीं खाने से तो कोई खराब नहीं है। शायद मेरा पूरा विश्वास है मैक्सिमम आदमी आप लोग सुबह खा के आया होगा, हम तो नहीं खाया, प्रभु गवाह है। आपका प्रेसिडेंट ने डिक्लेयर किया है आज का दिन हंगामी स्ट्राइक करेगा, तो मुझे क्रिश्चियन ये आवाज लेते थे, हम लोग झूठ बोलना ही शुरू कर देगा तो कहां से काम होगा? प्रभु कहां काम करेगा? आप आपको बताइए। आपको छोड़ दीजिए, यहाँ जितना लीडर लोग है शायद एसीएफ का प्रेसिडेंट सेक्रेटरी में कुछ खा के आया होगा। मोबाइल में दिए तो कहाँ काम होगा? लीडर प्रयोग की होगा। अब एमएलए बात कर रहा है, दूसरा काम नहीं सुने से मेरा तो सुनना है ना। पक्का एसीएफ भी खा के आया होगा, लेकिन हम आपको बता रहे हम तो नहीं खाया। आपने हमको ऑर्डर दिया प्रभु का नाम में, हम नहीं खाया। मेरा बच्ची भी बोला है कुछ खा के जाना, हम बोले तुम बुद्धू है क्या? अरे पूरा अरुणाचल में कोना कोना एक फास्टिंग प्रेयर भेजेगा बोल के अनाउंस किया है, एसीएफ तो भी अनाउंस किया, हमने अनाउंस किया ना। अब आए लोग जो तक एसीएफ और बेसिक जेम्स और ये मीट करे तार मेरी दोनों बोला बोले से कहाँ होगा? होगा क्या? नहीं होगा। आप खुद डिक्लेयर किया बोल के बोलना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, क्योंकि आप मसीह लोग हैं। आप उनमें से नहीं हैं जो बोलता है जो नहीं करता है, आप उनमें से हैं जो नहीं बोलता वो करने वाला। आप एकदम दिल से लोगों के लिए प्रार्थना करता है। और एक बात आपको पूछना चाहता है, आज सुबह पेमा खानों के लिए कितना लोग प्रार्थना किया? सच में बोलो। देखिए आज कम से कम आपका ये सब लोग पहले वाला बोल रहा था कि 10,000 तो नहीं होगा, 5,000 तो होगा। इसलिए हम मसीह लोग जहां खड़ा होता है चाहे कुछ भी हो जाए झूठ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि मैसेज जाएगा। आप सोचते हैं आप अकेले यहाँ में 50% तो गवर्नमेंट का आदमी होगा, रिपोर्ट ले रहा है कितना लोग आया है, 5% गिन रहा है। आप लोग तो आंख से देख के बोल रहा है, जितना लोग एसीएफ लोग, गवर्नमेंट का ऐसा नहीं है, बाय हेड गिनती कर रहा है। आप विश्वास कीजिए। तो हमें मसीह लोग कुछ भी हो जाए झूठ में तो हम लोग जाना ही नहीं है और आपको डरना ही नहीं है। जो मसीह है ताले कौन छू सकता है? हमारा वचन बताता, हमारा प्रभु प्रोमिस क्या है? तुम चिंता मत करो, आपका गोला बनकर आपको हम प्रोटेक्ट करेगा बोला। तो हमें कौन छू सकता है? ज्यादा से ज्यादा क्या हमको करेगा? ज्यादा थोड़ा टेम्पटेशन देगा, हरासमेंट देगा। आप कहां जाएगा देने का बाद? हम तो ऐसे जिंदा रहेगा, आप तो कहीं का भी नहीं रहेगा, है कि नहीं? मैंने शुरू में बोला है ऑथोरिटी प्रभु का है, किसी बाप का नहीं है। ऑथोरिटी सिर्फ यीशु का है, नहीं गमा, उसको कोई छीन नहीं सकता है। समय के लिए कोई बेटा है तो स्टॉप के अरेंजमेंट प्रभु उसको मैनेजमेंट करता है। उसको हमको प्रभु बोला है उसको आदर करो, हम आदर करते हैं आपको। आप जो बोलता है हम लोग सुनता है। सही मायने में बोलने से आज हमारा बीच में धर्म साहब नहीं वो बताता था, अरे इन कामिल ब्रिटिश अमेरिका में रहने से आला है कोई इसी नाम ही पर के लिए इसी ऐसे ट्राई उसको कोई कंट्रोल कर ही नहीं सकेगा। इधर से करने से इधर से निकलेंगे, इधर से बोलेगा सोके पेरिन क्या बोला, मैंने कंट्रोल लेस आदमी बोलता है बीच क्या बोला। लेकिन उसी आदमी को आपका बीच में प्रभु ने इतना सुंदर से कंट्रोल किया। इसी में तो रिवेंज सिस्टम 1 नंबर था, अभी ऑलमोस्ट खत्म हो गया, 80% खत्म है कि नहीं? पहले हम जब बचपन में था उस समय में हम लोग अपना बाय बाय होने से खाना वाना हम इसी में तो फ्री देता ही नहीं था। अभी देता है बोले सो झूठ होगा, क्योंकि हम भी तो इसी है, उसी समझ में हम बड़ा होके आया है। जो तो उसी बाबा लेकर इसी दिमाग देता था क्या? नहीं देता था। हाँ देता बोले झूठ होगा।
पहले लकड़ी लेके आओ, पानी लेके आओ। आजकल गवर्नमेंट है बोल के आपको चौका में पानी ला देता है। किसी को बालू दरकार को मैं गैस है बहुत भूख है माए। उस समय में तो ऐसे समय था आपको लकड़ी लाना ही पड़ता था। पानी तो 2 किलोमीटर जाके भूखना पड़ता था। जब तक पानी लेके नहीं आएगा, लकड़ी लेके नहीं आएगा, बड़ा भाई लोग की बाजी लोग की खाना नहीं देता था, अपना से खाता है। इस बेटा पहले लकड़ी लेके पानी लेके ऐसे बोलता था। लेकिन वो समाज को आज प्रभु ने इतना सुंदर से लेके आ गया। उल्टा मुझे बोल रहा आजकल मदद करने से वो चुस्ती हो जाता है, उल्टा हो गया। बुला बुला कर मदद करना पड़ता है। अभी कपड़ा देने से तो शोरूम से नहीं देने से लेता नहीं है ना, पुराना नाम बनता है। अच्छा पुराना देश भी तो दे रहा है ना, ऐसे है। क्योंकि हम लोग तो ऐसे भी एमएलए है तो हमको तो बोलने का हैबिट है। आपने जो समय दिया है तो हम बात करेगा। हम इसलिए उन लोग को भी रिक्वेस्ट कर रहा था, जितना भी विश्वास लोग आया है, आप सबने एक बता दिया वो भी काफी है। आपका एमएलए आएगा, हमने सबको बात किया, अभी आपको बताया, सब एमएलए लोग आएगा, कोशिश कर रहा है। बाकी ट्राइब लोग का तो आशा लोग का फेस्टिवल चल रहा है या सीएम का बिजनेस है, विजिट है, उसमें बिजी है। तो आजकल आप लोग भी देख रहा है, मैंने प्रभु में ईश्वर की कोशिश, मेरा वापस आते समय में नोहा जैसे होगा, लोथ का जैसे होगा। तो आज का दुनिया में क्या है आप बताइए? गवर्नमेंट से लेके समाज तक आप हम लोग सिर्फ पूर्ति में बिजी है, नाच गाना में बिजी है, मैरिज पार्टी में बिजी है, क्या ना क्या कुछ बहाना दे पूर्ति और बिजी होगा। प्रार्थना में सुन बापू माँ इवन जब पास्टर लोग बोल के तक क्या लोग भी उनका सुख क्या, कोई सुनने वाला नहीं है। वो बात पास्टर मजा कर लिए, वो पास्टर नहीं बात हम बस लोग कर। तो इसलिए आपका आज मेरा हिसाब से अभी आज का शाम यहाँ में 5 एमएलए तो पहुंच जाना चाहिए, पहुंचेगा बोल के हमको बोला है, हम बात किया है और बाकी लोग भी समय में आएगा। लेकिन एक बार कजलता का फिक्र बनाए, सब एमएलए लोग डरा हुआ है। आप लोग सुनाई दे रहा है? पहले हम यहाँ देखा था, मॉडरेटर भी प्रेज द लॉर्ड को भी बहुत स्लो से बोल रहा था, आप लोग भी बोल रहा था। हम लोग का मसीह लोग आजकल गैदरिंग होने का बाद में प्रेज द लॉर्ड चिल्लाना चाहिए, नुले गोर दो ओ गोवान में। लेकिन हम लोग मसीह लोग तो बाइबल में है ही, प्रेज द लॉर्ड बोलो बोलता है, प्रेज द लॉर्ड बोल के चिल्लाना चाहिए, हालेलुया बोल के चिल्लाना चाहिए, है माना बोल रहा है। लेकिन उसको हम ही भूल गया, ओ बता अब ये किसको बोलेगा? तो इसलिए आपका एमएलए आएगा, आपको बात करेगा, लेकिन वो लोग आप लोग से डरा हुआ है, गवर्नमेंट से डरा हुआ नहीं है, आप लोग से डरा हुआ है। पहले तशी तरह ने बोला है, ऑफिसर लोग भी डरा हुआ है बोलता है। उस ऑफिसर का बारे में हम मालूम नहीं है, लेकिन एमएलए का बारे में हम मालूम है। मैं 6 टाइम कॉन्टेस्ट किया है, 3 बार हारा है, 3 बार जीता है, इसलिए हम बोल पा रहा है। और चीजें वो जितना एमएलए को बात किया है उसका एक ही क्वेश्चन है, अरे कामिल सर आप तो जानता है ना, हम लोग को बोलो बोलता है, हम लोग बोलने के लिए रेडी है, लेकिन वो लोग कितना सीरियस है उसको जानना है बोलता है। आप लोग समझ गया होगा, समझदार है। देखो अभी आपका कान को खराब लगने के लिए हम बोलने लग रहे हैं तो आपका आवाज भी कम हो गया। जो आपको आपका कान को अच्छा लगने के लिए हम बात करेंगे वो आपको मिसगाइड होगा। आपका कान को जब हम गलत लगने के लिए बोलेगा वो सही बात होगा, क्योंकि प्रभु का सही होता है। अभी हाँ बोलेगा नहीं मालूम है, फिर बोलेगी कि हमको मैसेज आपको देने के लिए बोला है। बाकी एमएलए बोलने के लिए कागज नहीं है, हमको बोलो बोलता है, हमको चुनता है, हम बोला बोलेगा क्यों नहीं बोलेगा बता देगा। आप इसलिए नहीं कर रहे कि मैं 3 बार एमएलए में मैंने आप सबको अब विश्वास करो या नहीं करो, मेरा 5 करोड़ से 3 करोड़ से ज्यादा खर्चा गया ही नहीं है मेरा एमएलए में। वो भी किसी को हम पैसा नहीं, झूठ नहीं बोलेगा। बड़ा भाई ये कच भी बैठा, ये भी हमको एमएलए बनाया था, हम पैसा नहीं दिया लेकिन हमको बनाया, प्यार से बनाया है। लेकिन बाकी एमएलए का कहना है सर परिणाम के लिए कानून सर परिणाम हम लोग कैसे सकेगा आप बताओ तो। पेमा खातों को तो हम लोग चीफ मिनिस्टर को पाँव पकड़ना ही पड़ेगा बोलता है,
हम बोला क्यों पकड़ेगा? अरे हम लोग का पार्टी तो इलेक्शन में हम लोग को कहेगा बोलता है, पेमा खांडू बचाता बोलता है। तो आप बताइए क्या किसका गलती है? पेमा खांडू का गलती है ना एमएलए का गलती है ना आपका गलती है? अभी आप हमको जवाब दीजिए। देखो पहले से हम बोल रहे हैं, आपका कान को जब हम अच्छा लगने के लिए बोलता आप बहुत चिल्ला के बोलता, हम मालूम है आप मुंह से बोल रहे हैं, दिल से नहीं बोल रहे। आप भी क्या झूठ बोलेगा? आपसे तो हमको कोई नहीं कुछ नहीं चाहिए, लेकिन आई लव यू, गॉड लव्स यू, गॉड इज टॉकिंग ऑन बिहाफ ऑफ मी। आप मेरा द्वारा आपको अभी बात कर रहा है, आपको बचाना चाहता है, झूठ मत बोलो। रुपया पैसा आपको जीवन नहीं देगा, सच्चाई आपको जीवन देगा। आप कुछ भी तो खाने को मिलेगा। तो वो बच्चे में बोलता है चिराग को नहीं जो खिलाता, तो आप सोचो आप कितना मेरे लिए, मेरे अपना हाथों से बनाया हुआ, हम आपको अपने मेरा बेटा बेटी बनाया, आपको क्यों खाना नहीं देगा? ऐसे प्रॉमिस किया है, फिर भी हम उसको भूल गया। सबका एमएलए का कहना है, हम पूछा है सर कितना आप लोग का गया? आप विश्वास करो या नहीं करो, मिनिमम 80 करोड़ एक एमएलए को बनने के लिए मिनिमम 80 करोड़ गया। तब हम और चीज नील डालो के प्रार्थना किया, प्रभु आपने तो हमको उल्लू का कंपेयर में क्यों बनाया है आप फ्री में? आप प्रभु को पूछा है हमको क्यों बनाया आप फ्री में इतना? जब उन लोग को 100 करोड़ 120 करोड़ 30 करोड़ में 80-90 करोड़ में आप एमएलए बनाया, तो हमको क्यों आप 5 करोड़ में बनाया? हम पूछता है ना, हमको सुकून मिलता है। प्रभु हमको क्या बोलता है? आई लव यू। हम आपको क्या लोगों का आपका द्वारा हम बताना चाहता है मेरा प्यार को, लोग मेरा प्यार को भूल गया बोलता है। नॉर्मल बिलीवर्स को तो छोड़ दीजिए, पास्टर लोग आप लोग हमको खड़ा मत किए, जितना भी प्रभु का काम करने वाला है आप लोगों को भी पूछो बोलता है क्यों ऐसे होता है? तो इसलिए सबसे पहले मेरा आपसे यही दरखास्त है, जितना ये एक का बारे में देखते हुए वो तो हम दोहराएगा नहीं, हमारा सेक्रेटरी ने बोला है, सेक्रेटरी साहब ने आपका बीच में हमको रिक्वेस्ट किया है कि हम लोग प्रोटेस्ट करेगा, घेराव करेगा, आप बात करना है। शायद आप याद है या नहीं है, पास हम लोग का बजट सेशन में हमने बोला था, आप लोग याद होगा तो बहुत अच्छा है, कितना लोग मुझे प्रार्थना सपोर्ट किया मुझे मालूम नहीं। बजट में ये लिखा था अरुणाचल इंडिजिनस जितना भी पेट सोसाइटी है उन लोग के लिए प्रार्थना करने के लिए घर मंदिर बना देगा, प्रार्थना करने का घर बना देगा बोला है, और उन लोग को तनख्वाह भी देगा, ऐसे बोला है। कितना हम लोग बना चुका है और ये साल में भी बनाएगा बोला है बजट में। तो हम प्लानिंग मिनिस्टर को बोला है, सर ये आपने जितना भी किया है बहुत अच्छा किया है, अपना लोगों के लिए किया तो खराब तो हम नहीं बोल सकता है ना, भले कोई भी रिलीजन हो, हमारे लिए नहीं करने से भी किसी के लिए तो किया है। हम बोला आप बहुत अच्छा किया है, हम आपको सैल्यूट करता है। ऐसा ही हम मसीह लोगों के लिए भी आप करना चाहिए, हमारे लिए भी प्रार्थना कर घर बना दीजिए। हम बोले हमें भी प्रार्थना करने का मौका दीजिए, हमने बोला है। उन्होंने सीधा खड़ा होकर हमको बोलने खत्म करने नहीं दे, इंटरप्ट किया, निष्कालीन तुम ये गलत बोल रहा है। तो अभी हम असेंबली में तो उसको हम आर्गू तो नहीं करते, हमने प्रोटेस्ट करना तय कर दिया। अभी आप कितना समझ में आ रहा है नहीं आ रहा हमारे, हमने बात करना शुरू किया है। प्रभु आपका बोलने से पहले प्रभु मुझे बात करने के लिए बोला, मैंने बोला है जो सका है मैंने बोला है, मैं बोला है कि हमारा मसीह लोगों को भी करने देना चाहिए, आप मदद करना चाहिए, क्योंकि हमारा जो अभी क्रिश्चियनिटी में है हम लोग सोसाइटी को कंट्रीब्यूट कर रहा है, और हम भी आपका लोग हैं, हम भी आपका कामती है, हम भी तांसा है, हम भी लोगते हैं, हम भी नीसी है, हम भी अरुणाचल का है। आप जब दूसरा रिलीजन को दे रहे हैं तो आप हमें क्यों नहीं देगा, हमको भी दीजिए। लेकिन उन्होंने सीधा अपोज किया, नहीं होगा ना? आप लोग इधर लोग सुनकर रखिए, नहीं होगा। तो हमने आर्गू नहीं किया, तो हॉल में भी हमको कोई सपोर्ट करने वाला नहीं निकला। हमारा एमएलए लोग था, अंदर से क्या हाथ नीचे से अलाउ कर पापा, अच्छा बोला ऐसे करना, आगे नहीं देखा जैसे ऐसे कर, अच्छा बोला तो आगे खड़ा होकर बोलना चाहिए ना, नहीं करना अच्छा बोल रहे क्यों ऐसे हुआ, इसलिए हम आपको बता रहे हैं। 100 लोग उन्होंने सही में अगर हम गलती किया महसूस करता है तो आप अभी से खुद को प्रॉमिस करना चाहिए कि इलेक्शन में हम लोग क्रिश्चियन आदमी को ही एमएलए बनाएगा। हमको बनाओ नहीं बोला, प्रभु जिसको चॉइस करे उसको बनाना है, और वो भी
मांगना तू छोड़ दो, लेना तू छोड़ दो, आप देना चाहिए। इसलिए मेरा निशी भाई बहन आप सब ज्यादा हम आपको बता रहे हैं, अभी हम आपको मालूम है, हम मेरा अपना जगह में एक बार ही एमएलए बना, जहां मेरा भाई है, बहन है, मामा है, चाचा है, नानी है, सिर्फ एक बार ही बना। हम तो बना दिया, बोलकर हम बहुत अच्छा काम किया। बड़ा भाई अभी बेटा है, उसको पूछो, हम चोरी नहीं किया, चाय तक नहीं किया। गवर्नमेंट ने 10 लाख करके जो हम लोग को रिलीफ में पैसा देता था चाय पीने के लिए, उसको भी मैंने डेवलपमेंट में काम लगाया, क्योंकि हमको फ्री में बनाया था जरूरत का लोगों ने। फ्री में तो बोलो, फ्री दी इसके द्वारा नहीं, ईश्वर के नाम पर तुमको फ्री दिया तो फ्री में दो बोला था, फ्री में दिया, आप सोचो और ऐसा से बनाएगा, बाद में हमको हरा दिया, अच्छा काम करके हारिए, तो हर लोग कम तो कैसे चलेगा ना। तो इसलिए आपका फाइटिंग अलग जगह में है, एमएलए का फाइटिंग अलग जगह में है, अपना अपना जगह में है। तो हम उसमें ये उसको कौन तय करता है? आप करता है, कोई नहीं करता, पब्लिक करता, आपका हाथ में है। आप जिसको एमएलए बनाना है बना सकता है, जिसको आता है हटा सकता है। अब माए अभी तो बनाता, हम तो खुद तो नहीं बनाया। और हम जिस जगह में भी 2 बार एमएलए हो गया, आप उधर में आदमी लगा कर भी पूछ सकता है, उल्टा मुर्गी ला देता है, सुअर ला देता है, गाय ला देता है, मोर ला देता है, उसका ऊपर में बोलने का जरूरत ही नहीं है। बस्ती बस्ती का वुमेन ग्रुप लोग आके खाना बना के जाते, खिलाता है। ऐसे करके हमको एमएलए बनाया। इसलिए मैं इसको प्रभु को धन्यवाद, उन लोगों के लिए हम प्रार्थना करते हैं। सुबह शाम आपको भी ऐसे करना पड़ेगा। आप सब मालूम है, आज एमएलए बोलने, निशी एमएलए बोलने से सब डरता है, और सबका आदमी लोग नॉन ट्राइबल लोग भी, उन लोग का उधर से भूतार को विद्रोह करके हम लोग का इसी जगह पे डालेगा बोलता है, क्योंकि एक बूथ को 2 लाख 3 लाख मिलता है उधर, तो अभी ये एमएलए सच में डरा हुआ है। सर अगर हम लोग बात करेगा, कल गवर्नमेंट अगर हमको टारगेट करेगा, मेरे एरिया में डेवलपमेंट नहीं देगा, तो अरुणाचल वही यही जो प्रोटेस्ट करना वो लोग ही भाग जाएगा बोलता है। आप बताओ अभी क्या करना है एमएलए को? हम सच बता रहे हैं आपको, सब एमएलए को मैंने बात किया है, हमको बोला सर आप ही बात करना पड़ेगा, बाद में वो लोग लेक्चर देगा, ये लोग बात नहीं करेगा, शायद हमको ही करना पड़ेगा। हमको बोला आप लोग का तो आपको नहीं बोल रहा है, जितना भी अरुणाचल में मसीह लोग उनको हम आपका द्वारा मैसेज भेज रहा है, ये मीडिया का द्वारा हम मैसेज को भेज रहा है। अगर आप चाहता है आपका रिलीजन आपको कंफर्ट होना, खुशी होना है बोलने से, ये अथॉरिटी तो चाहिए, अथॉरिटी का द्वारा ही आपको प्रभु शांति देगा, क्योंकि ये सिस्टम है। तो ये सिस्टम जो चीज में बैठने वाला वही गलती होगा, आपको नहीं पहचानेगा तो आपका इंटरेस्ट में कैसे काम करेगा? जो भी अथॉरिटी में बैठा है वो लोग मसीह का बारे में नहीं जानता है। हम जो भी उनको मिलता है तो हम इंटरेक्शन करता है, बात करता है, उल्टा वो हंसता है, हम और हंसने देगा बोल के सर अभी आप आपका गाड़ी में हमको लेके जा रहा ना, आप याद करो प्रभु तो हमको जिंदा लेके जाएगा, मेरा कपड़ा रह जाएगा, आपको मेरा परिवार लोग पकड़ेगा बोले, अरे अभी उतर जा बोलता मैंने वो बता, प्रभु का बारे में बताने से वो लोग मजाक करता है, मोकरिंग करता है, हंसता है। तो अभी 2 लोग हाल ही में देखा होगा अमेरिका तो लॉस एंजल्स में आग जले, मैंने दुनिया का सबसे बड़ा अमीर आदमी लोग उधर बैठता था, वो जो भी बोलो, वो टाउन को 3 दिन में शायद कितना दिन में खत्म हो गया, अभी राख हो गया, खत्म हो गया। वो क्यों हुआ था? उसमें भी प्रभु को मोकरिंग किया, माही ईश्वर भूत जिनको दोख मां, और उसका ऊपर में नहीं किया नहीं बोलता है, हम लोग वी डोंट नो गॉड, प्रभु को नहीं जानता है बोला। तो हम सब कितना खुश नसीब है, प्रभु आपको उन बीच में से चुन के निकाला है। और पहले हम बोला था निशी को बोल रहा, अभी हम आपको निशी का नियम को बता रहे हैं। निशी आदमी का साथ में प्रभु जानता है कि यह आदमी लोग बहुत करेंगे, लड़ सकता है, इसलिए शायद मेरा अगर गलती नहीं है तो अरुणाचल में निशी का थ्रो से ही गोस्पेल फैला होगा। आप लोग इसलिए को मालूम होगा, ये निशी आदमी का थ्रो ही प्रभु का गोस्पेल को फैला है। क्यों फैला है? क्योंकि दूसरा आदमी करने से तो फैलने नहीं देगा, हम लोग निशी को खत्म कर देगा। ओए नाती लोग आएंगे, नाती नहीं ऐसा वो आएगा क्या? हम लोग निशी गोस्पेल कोई भी नहीं आएगा, लेकिन निशी आदमी लोग प्रभु को जानता है, इसलिए द्वार में भी जाके प्रार्थना कर रहा है। लोग अपना से सोच के देखिए ना, हिंदू आदमी लोग अगर वो लोग गरीब आदमी को खिलाता है तो दान करता है तो कुछ अच्छा काम करता है तो रिलीजियस काम नहीं बोलता, अल काम कर माए ये बोलता है तो ना,
वो लोग तो कभी भी नहीं बोलता हिंदू का काम कोई जबरदस्ती फुसला की हिंदू बना रहा है बोल के, ऐसे बोलता है क्या? आप लोग नींद आ गया क्या? आप तो शाम का 5 बजे तक बात करेगा, बोरिंग होने से भी हम बात करेगा, बार बार तो मौका भी नहीं मिलेगा। आज प्रभु का दया से मौका दिया है तो हम 5 बजे तक बात करें। मेरा एमएलए दोस्तों को भी बोलेगा आज आप लोग मत बोलो, नेक्स्ट मीटिंग में बात करो, क्योंकि ये फाइटिंग आज शुरू है तो ना, खत्म होने तो फाइटिंग करना चाहिए, नहीं तो आपका ही बेकार, आपको आदमी लोग हंसेगा। घर मारे अपना बीवी बच्चा को छोड़ के यहाँ इतना यहाँ तांदा दिन में आया तो उसको तो हम लोग रिजल्ट मिलना चाहिए। तो इसलिए किसी आदमी का पास करेज है बोल के प्रभु उसका माने सुसमाचार को हम लोग का तरफ फैलाया है। तो अभी किसी आदमी को प्रभु ने रेस्पॉन्सिबिलिटी दिया है अरुणाचल का लोगों को बचाने के लिए। हम लोग का किसी आदमी का कितना सीरियस है हमको मालूम नहीं है, लेकिन जो भी हम याद करता है तो वो तो रात को नींद नहीं सो सकता, हम तो रात को फिर उठता है, हम प्रार्थना करता है, और क्या करे वो बता दिलाना है। तो इसलिए आप हमको देखेगा सेकुलर गैदरिंग में हम ज्यादा जाता नहीं है, ये दुनियादारी का जो भी सेकुलर गैदरिंग में हम ज्यादा जाता नहीं, जो एकदम अनएवोइडेबल उसमें ही जाता है। यहाँ तो सुबह हम 7 बजे आप लोग से पहले पहुंचेगा सोचा था, लेकिन थोड़ा एज हो गया तो हम सोचा ये प्रभु का लोग आएगा तो अच्छा से हम ड्रेस पहन के जाना होगा बोल के मेरा चूल लोग पूरा पक गया, तो उसको छुपाने में देरी हो गया। तो लोग तो करता होगा, अब अगले नहीं कोई भी तो बुरा होना नहीं चाहता है, तो सब जवान में रहने का दिल होता है। तो हम भी सोचा कि मेरा मसीह लोग इतना सुंदर सुंदर आदमी लोग ये दुनिया में से सबसे अच्छा लोगों को चुन के लेके आ रहा है, उनका द्वारा हमको मिलेगा तो हम भी सुंदर होना बोलकर मैंने मुझे को देरी बनाई। आप लोग मत सोचो ये एमएलए है इसलिए 10 बजे को, ऐसे मत सोचो, आप लोग से पहले हम आना था, इसलिए हम इसी तरह सेक्रेटरी साहब को कल हम बात किया सुबह आना है ना, और सुबह तो वो उल्टा हमको रिलीज किया माँ सार मुझे एमएलए 2 बजे में हम आ जाओ। आप जेम्स को पूछ सकता है, हाँ बोले जेम्स क्या बात करता है, अरे ईश्वर बोले वो एमएलए ने वो काम दो दिए, ईश्वर एमएलए ने कोई नहीं, एमएलए को प्रभु ने बनाया ना, वो nggak कोई आदमी कर दिलो काम, वो तो नोंगा में उल्टा देता था देखिए, वो हम तो नहीं सुनेगा, और बाकी एमएलए को भी मत बोलो, हम बोला हाई यू आर द हाईएस्ट बॉडी डिवाइन, वो भी डिवाइन, ये वर्ल्ड का ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, डिवाइन स्वर्ग राज का ऑर्गेनाइजेशन है, हम लोग स्वर्ग राज का आदमी लोग है, हम लोग स्वर्गों का आदमी तो लास्ट फाइनल में है, आपका आप अथॉरिटी है, आप सब एमएलए को बोलो अगर पब्लिक लोग 7 बजे को आएगा तो 6:30 एमएलए पहुंचना है, हेरे जरूर लगे तो उसका बाद प्रभु जो बोलता है इसका कहानी सुनेगा ताकि आज में जो हमारे यो बता, लेकिन आपका अथॉरिटी है, आप बोलना चाहिए बोलकर हम कल उसको मजाक किया था, आप पूछ सकता है मजाक झूठ मूठ हम तो नहीं बोल रहा है। तो इसलिए अभी लास्ट आपको मैं ज्यादा और समय नहीं लेगा, थोड़ा सा यही है कि एमएलए का मैसेज को अच्छा से आपको पहुंचाना है। हम बार बार बोलता है आपको, हम नहीं बोल रहा है, आपका माध्यम से पूरा अरुणाचल को हम मैसेज दे रहे हैं, जो मसीह लोग हैं उनको उसके लिए हम मैसेज भेज रहे हैं, जो आपका माध्यम से आज सुन रहा है उन सारे लोगों को अरुणाचल में जितना भी है, अरुणाचल सिर्फ नहीं जितना इंडिया में वर्ल्ड में सबको मसीह लोगों को मेरा ये एक मैसेज है, ये दुनिया में सिस्टम प्रभु ने ही बनाया है, ये गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन ये भी प्रभु का ही बनाया, क्योंकि हम लोग को चलना है तो सिस्टम एक तो चाहिए, तो उस सिस्टम में प्रभु का तो बुद्धि नहीं है, उसका तो आत्मा है, प्रभु हम लोग का द्वारा ही काम करेगा। बच्चे ने बोला है तुम्हारा शरीर मेरा मंदिर है, बोला मेरा घर है, बोला है तो हमारा द्वारा ही काम करेगा। शैतान का भी कोई बुद्धि नहीं होता है, शैतान भी आत्मा ही है, शैतान भी आपका तरफ से ही काम करेगा, हम लोग का बुद्धि को लेके ही काम करेगा। तो अभी हमको जांचना है हमारा बुद्धि का अंदर में हम किसको पाला हुआ है। जो भी हम लोग बपतिस्म लेता है उस समय में प्रॉमिस किया आज से हम मर जाएगा, मेरा शरीर में यीशु को जीने देगा, यही तो बोलता है ना, आज से हम मर गया मेरा शरीर में यीशु को जीने देगा, बहुत जोश से बोलता है, और 1 महीना तक तो बहुत अच्छा होता है, सच में गुस्सा भी नहीं करता, गाली देने से मोरम बंद कराना ही, जैसे जैसे पूर्णा होके भूल गया। और पुराना क्रिस्तान लोग तो हम अभी कोकाई काच और ये लोग हम सलाम कर रहा है, जिस समय से बचपन से जाता था आज स्टेमिना उसका कम है, मेरा भाई कापा भी बेहतर है, सब प्रभु में आप लोग एक्टिव है, क्योंकि
पुराना क्रिश्चियन हो ना, शुरू में बहुत प्रार्थना भी करता है, लास्ट में प्रार्थना भी कम हो जाता है। हमको क्रिश्चियन से 30 वर्ष पॉपुलर कराना है। रिलीजन में पुराना और नया होता है क्या? ऐसा तो नहीं है। पुराना वाला और ज्यादा करना चाहिए, क्यों नया को सीखने देना चाहिए। तो क्यों आज स्कूल लेगी होने का कारण से हमारा बच्चा लोग प्रभु से दूर हो रहा है। स्पेशली दूसरा को तो हम नहीं बोलेगा, मेरा खुद का बच्चा सुबह शाम बच्चा लोग को यही चल रहा है, वो भी लोग पापा अभी हम चला जाएगा। क्या सुबह उठेगा जीसू, शाम को जीसू, बोरिंग हो गया। अब तो आपका जीवन में जितना एंजॉय करना था क्या है, हम लोग को करने दो बोलता है। हम बोला बेटा हम एंजॉय किया ही नहीं है, तुम लोग को पढ़ने में हम जिंदगी गुजर दिया। वो मुझे बोल कुमारी है ऐसे है। तो इसलिए मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, जितना भी मसीह का आज तक जो भी किया है, आदमी है गलती होगा, गलती क्यों नहीं होगा। अभी मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है, अपील है सब एमएलए का तरफ से भी, इवन प्रभु का तरफ से भी, क्रिश्चियन एमएलए आप बनाइए, वो भी बिना पैसा में बनाइए। उसका बाद में हम आपको बोलता है, आप प्रार्थना का साथ बनाइए। अगर उस घर में भी जाके उसका सब उतार कर ऑफिस में भेज सकता है। बांग्लादेश में भी आप लोग देखा है ना, प्राइम मिनिस्टर को भगा दिया कि देश से। कौन भगाया? पुलिस भगाया क्या? पुलिस तो नहीं भगाया, पब्लिक लोग आके भगाया है। तो जिस एमएलए को आप फ्री में बनाए उसको तो भगा सकता है ना। अरे भाई शायद आप लोग पैसा लेने के लिए प्लान कर रहे हैं कि आवाज ही नहीं है। अभी आप लोग बुला के हमको सपोर्ट करना चाहिए, तो दूसरा लोग भी सुधरेगा। पक्का आप लोगों को पीछे लेके सोच रहा होगा, इलेक्शन पंचायत से थोड़ा मिलेगा। अभी आने नेक्स्ट ईयर में पंचायत इलेक्शन होने वाला है। कोई तो दार देखी भी देता है, हम पंचायत इलेक्शन में मेरा दार को खत्म करेंगे। नहीं तो बाइक लेगा, गाड़ी लेगा, एम कर रहा है। मेरा इतना आदमी है, तार नो ये पारे देगा ये सोच रहे, ऐसे होने से होगा नहीं। आज का यह आना ही बेकार होगा। इसलिए हम आपको शुरू से बोला है, हम लोग अच्छा को भी जानना पड़ेगा, खराब को भी जानना पड़ेगा। किसी को हम लोग खराब नहीं बोल सकता है, खराब है तो हम लोग की है, पहले आप एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो चीफ मिनिस्टर भी सुनेगा, जो भी चेयर में बैठेगा वो सुनेगा। उसको भी मालूम है, हम लोग मुंह से बोलता है, दिल से नहीं बोलता है बोलते ना, एक दो दिन बोल के छोड़ देगा, उसको भी मालूम है। इसलिए हम आपको बोला, अगर आज आया है तो इस फाइटिंग को शुरू किया है तो खत्म करना चाहिए। हमने अपना शुरू कर दिया, हम तो कब का डिक्लेयर किया, प्रभु आपके लिए अगर हमको कुछ करने का मौका मिले तो आई सेल द रियली ए ब्लेस्ड सन ऑफ यू। आपका सबसे सच में आपका बेटा बनने का लायक होगा, मैं प्रार्थना कर रहा हूँ। मैंने तो डिक्लेयर कर दिया, कब से डिक्लेयर कर दिया, तब से हम काम कर रहे हैं प्रभु के लिए। और आज आपका बीच में, आपका विटनेस में, प्रभु का विटनेस में हम आपको खड़ा कर रहे हैं। अगर प्रभु का काम में, प्रभु का ये हमारे रिलीज, प्रभु को बचाने के लिए, प्रभु का नाम को रखने के लिए हमको सूली पर चढ़ो होने से, आई एम द फर्स्ट मैन टू गो। मैं आज आपको बता रहा हूँ, आपको मदद से आपको सबको अरुणाचल का लोगों को बता रहा हूँ, हम लोग अगर मसीह में हैं तो दिल और आत्मा से होना चाहिए। हमारा शरीर कुछ काम का नहीं होगा। बचन में बोला है, शरीर भी तुमको छोड़ देगा, है कि नहीं ना। जो हमको डाइवर्स करेगा तो उसका साथ बैठना क्या है, जब पर जरूरत होगा यूज करेगा, तो इसको छोड़ देगा तो नीति में जाएगा। तो इसलिए हम लोग आज जितना भी आप लोग यहाँ आया है, सबको मेरा रिक्वेस्ट है, बहुत शांति से गाना का साथ बोलने से तो और भी अच्छा है। हम लोग गाना गा कर बैठेगा और हम लोग चीफ मिनिस्टर के लिए भी प्रार्थना करना है, गवर्नमेंट के लिए भी प्रार्थना कर रहा है कि नहीं ना। हम लोग तो दूसरा जैसे हमारा फाइटिंग उसका जैसे करने से हम भी शैतान हो जाएगा। हम लोग शैतान को किसी को तो नहीं बोल रहे, हम अपना को बोलने से वो लोग बोलता है। क्रिश्चियन लोग तो दूसरा को शैतान बोलता है ना, हम लोग तो दूसरा को बोला शैतान, तुम तो नहीं बोला। हम लोग किसी को बोलता नहीं है, लेकिन शैतान तो है ना, आत्मा है, वो लोग भी बोलता है। भूत है, भगवान है बोलता है, तो भूत और भगवान एक ही है। वो लोग का तो हम लोग तो सही में भगवान अलग है, भूत अलग है, तो भूत को ही हम लोग भगाता है। तो इसलिए मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा, इतना में समाप्त करेगा। लेकिन लास्ट मेरा एक रिक्वेस्ट है, ये एसीएफ का अप्रूवल में अगर आप लीडर सब एग्री करता है, तो आप सब एग्री करता है, तो हम सब खड़ा होके चीफ मिनिस्टर पेमा खानों के लिए हम लोग प्रार्थना करेगा अभी। और ये सब्जेक्ट में करेगा, वचन बोला है, जहां भी एक दो जन खड़ा होके आप तय करेगा, एग्री करेगा, उसको हम स्वर्ग में मानेगा बोला है कि नहीं ना। हम गलती बोला है क्या? तो हम आप सबसे यही, एक ज्यादा भी नहीं, हम लोग ज्यादा वो 10 मिनट भी नहीं करना है, 1 मिनट ही करना है। हम लोग पेमा खानदू के लिए हम लोग प्रार्थना करेगा, उसको प्रभु विजडम देना है, नॉलेज देना चाहिए।
है कि नहीं ना, सुसमाचार को जानने के लिए, अपना लोगों के लिए अच्छा अच्छा काम करने के लिए, उसके लिए हम लोग प्रार्थना, उनका लॉन्ग लाइफ के लिए हम लोग प्रार्थना करते हैं।